जदि आमर माइल्ड लेवल घुंगुड़ी होची आपन टिके घुंगुड़ी होची ताहले आपन कौन करंतु ना शोला बेले आपन केते गुड़ाक दिग प्रति ध्यान दियंतु। गोटे हला ठीक टाइम रे खातु ठीक टाइम रे सोया पे चेष्टा करंतु आ राति रे कोनसी प्रकार कोनसी चर्बी जातीय जिनिस खातु नहीं जद्वारा कि आपनकर एसिडिटी प्रॉब्लम जगु निश्वास नबार जो व्याघात सृष्टि हुए से सब समस्या निजक दूरे रुहतु। कौन प्रकार मादक द्रव्य राति रे शोला बेले नियंतु नहीं एवं टिके 30 डिग्री रु 35 डिग्री रु 40 डिग्री पर्यंत उच्चा करके शुंतु जदि आप स्वतंत्र घुंगुड़ी मारुंट एवं कड़े शुंतु। यार कारण है टिके कड़े शोवा एवं उच्चा करके शोवा द्वारा आपणकर बेक टिके टेकी रहिले आपणकर जीभ जो लगी जाऊँगी सी लगनी एवं निश्वास नबार एतेटा बाधा सृष्टि हेनी। एगुड़ाक सब स्लीप हाइजीन आप करूँ एवं ओजन कमातु। जदि आपणकर अत्यधिक ओजन अच्छी बीएमआई देखूँ जदि 30 रु एभव अच्छी ओजनटा स्वतंत्र भाव में फैट लॉस प्रोग्राम करूँ नॉट दैट जो वेट लॉस प्रोग्राम करूँ। खाइबा आपणकर उपरे आपणकर गुरुत्व दियंतु ध्यान दियंतु जेमती कि चर्बी जातीय जिनिस जेते अवॉइड करूँ। ओजन वृद्धि जेकोसी कारण अच्छी जो सब जिनिस खाइले ओजन वृद्धि होची ताकुठू दूरे रुहतु। राति रे ठीक टाइम रे शुंतु आ मिनिमम 7 रु 8 घंटा शोया चेष्टा करूँ। गोटे आडल्ट लोक पिला क्षेत्र में आहरी अधिक शोया दरकार किंतु आजिकल तो पिला माने तो सोई पारु नाहंती। डिलेड फेज ऑफ सिंड्रोम जोटा को कहा जाए स्लीप रे से राति 2टा 1-2 सोचंती जद्वारा कि सेमानकर निद्रा संपूर्ण भाव में पूर्ण हो नहीं। तेणु से दिन बेला चिड़चिड़ा धरुंच राति निद ठीक भाव होनी कार्विंग नेचर बढ़ी जाऊँगी। तो ये पिला क्षेत्र तो मिनिमम आडल्ट मान क्षेत्र में जमी कहली 7 रु 8 घंटा शोया चेष्टा करूँ। राति 10टा भितर आपंकर शोवा 10:30 भितर शोवा स्टार्ट करूँ। 8 घंटा है माने सकाळ 6टा भितर आपको 8 घंटा निर्धारण करंतु। विभिन्न रोगर कारण और निराकरण संपर्क में डाक्तरों ठारू जानिबा पई स्वास्थ्य प्लस ओडिया यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करंतु।